दिस इज द सिक्स्थ चैप्टर, प्रिंसिपल ऑफ इनहेरिटेंस एंड इवोल्यूशन. राइट, लेट्स स्टार्ट. जेनेटिक्स द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी, द ब्रांच ऑफ बायोलॉजी इन विच वी स्टडी अबाउट द मैकेनिज्म एंड प्रिंसिपल्स ऑफ द हेरिडिटी एंड वेरिएशंस. हेरिडिटी और वेरिएशंस के बारे में जिस साइंस की ब्रांच बायोलॉजी वही ब्रांच में पढ़ते हैं, दैट्स फॉर जेनेटिक्स. मीन्स दिस इज द रूट वर्ड, मीनिंग इज द स्टडी ऑफ जीन्स, हाउ दे आर रेस्पॉन्सिबल टू कैरी द जेनेटिकल कैरेक्टर्स फ्रॉम वन जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन, हाउ ऑफस्प्रिंग्स आर सिमिलर, हाउ ऑफस्प्रिंग्स आर डिफर फ्रॉम देयर पेरेंट्स. जेनेटिक्स टू पार्ट्स, हेरिडिटी द प्रोसेस ऑफ ट्रांसमिशन ऑफ जेनेटिकल कैरेक्टर्स फ्रॉम जनरेशन टू द एवरी नेक्स्ट जनरेशन. पेरेंट्स होते हैं, ऑफस्प्रिंग्स होती है, कौन से कैरेक्टर्स नेक्स्ट जनरेशन में जा रहे हैं, उस प्रोसीजर को, ट्रांसमिशन के उस प्रोसेस को, दैट्स कॉल्ड हेरिडिटी. हेरिडिटी इनहेरिटेंस के थ्रू होता है. सो द बेसिस ऑफ हेरिडिटी, द बेसिस ऑफ हेरिडिटी, द ट्रांसमिशन ऑफ जेनेटिकल कैरेक्टर्स फ्रॉम पेरेंट्स टू देयर प्रोजेनीज, दिस इज द बेसिक पैटर्न कॉल्ड इनहेरिटेंस. दूसरी साइड में वेरिएशंस, वेरिएशंस क्या है? एज वी नो, हमने पढ़ चुका है, हमने पढ़ लिया है सेक्सुअल रिप्रोडक्शन, एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन. एसेक्सुअल रिप्रोडक्शन, ऑफस्प्रिंग्स आर जेनेटिकली सिमिलर टू देयर पेरेंट्स, दे आर नॉट डिफर, दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड क्लोन्स. बट इन सेक्सुअल रिप्रोडक्शन द मियोसिस अकर्स. Due to and because of meiosis, certain variations arises in offsprings. Offsprings are differ from their parents. This degree called variations. The degree by which parents are different from their offsprings in a same species, this is called variation. John Mendel, known as father of genetics. Reason behind this: first scientist to make the systematic study of inheritance, research, hit and trials, research करी गई, hit and trials की गई, the how the inheritance characters, genetical characters move from the one generation to the next generation. He did various experiments on plants. For 7 years, that plant was Pisum sativum. Pisum sativum, garden pea plant. After experiments, he observed and make a record in bio and math combination, that called statics. That was the first scientist. Gregor John Mendel was the first scientist. Due to this great contribution in genetics, Gregor John Mendel called father of genetics. The great contribution here, garden pea plant was the plant, Pisum sativum was the plant which was selected in experiments of the Mendel, by Mendel. 7 years ke liye isne experiments kare, how traits transmit from generation to the next generation, ye motto main tha. ऑब्जर्वेशंस करें, एनालिसिस किया, इवोल्यूशनरी स्टडी करी. 7 ईयर के लिए क्यों? डिफरेंट 7 ईयर्स तक मेंडल ने इवोल्यूशनरी रिलेशनशिप का स्टडी किया. विच जेनेटिकल कैरेक्टर्स आर मूविंग फ्रॉम जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन एंड हाउ evolution process occurs in a living organisms, in a plants. That's why who took how much years? 7 years. 7 years in experiments, observation, analysis, and make a record in a form that called statics. Evolutionary study ka main motto tha. Selection of pea plant. Why Mendel have selected the pea plant here? Because of short plant, chota plant hota hai, short lifespan, choti lifespan hoti hai,
self pollinating flowers, that's why self pollinating flower था, इसलिए artificially pollination करवाया जा सका. Working method, only he took and studied only one character for a one time. एक बार में एक ही character का study किया. Although Python satire have different seven contrasting characters. Characters, traits. Seven contrasting traits के बारे में बाद में बात करें. He avoid cross-pollination. That's why वो possible कर पाया undesirable pollen grains को वहां तक पहुंचने के लिए. Cross-pollination इसमें avoid किया गया. Because this is very short plant और self-pollinating plant है. क्रॉस पॉलिनेशन अवॉइड किया जा सका. क्रॉस पॉलिनेशन इन द एस्पेक्ट ऑफ अवॉइडेंस ऑफ पॉलिनेशन बाय द अनडिजायरेबल पॉलिनेंस को अवॉइड किया जा सका. इसके ये वर्किंग मेथड में था. इसका मैथ्स प्लस बायोलॉजी स्टैटिक्स वाज द पैटर्न और रिकॉर्ड बाय विच साइंटिस्ट मेंटेन देयर ऑब्जर्वेशन एंड एनालिसिस टू स्टडी एंड एनालिसिस. Seven contrasting characters were present in Pisum sativum plants. Seven contrasting characters: height, shape and color of seed, shape and color of pod, position of flower, blah blah, etc. These are the different seven contrasting characters was taken by the Mendel in his experiments. Seeding lengths. Genotype undergoes seeding time. Generation to generation. Pisum sativum में Mendel ने self pollination को allow किया bagging के थ्रू. 10 से लेकर 12 generations तक ये process continue किया. इस तरह से एक plant का genotype सेम रहा. प्लांट्स के अंदर सपोज एग्जाम्पल की बात करें, टॉल प्लांट है और एक प्लांट है वो शॉर्ट प्लांट है, ग्वा प्लांट. स्ट्रिक्टली टॉल प्लांट एंड ग्वा प्लांट के अंदर यदि सेल्फ पॉलिनेशन ही अलाउ किया जाए तो कोई चांस है उसके जीनोटाइप में चेंज होना? चेंज हो जाएगा? नहीं होगा चेंज. अनटिल अनलेस अनडिजायरेबल एक्सटर्नल पॉलन ग्रेन्स विल नॉट पॉलिटेट और रीचेस टू द स्टिग्मा ऑफ पाइसम सिटाइवम गार्डन पी, दैट इज द ओनली कंडीशन. उसी कंडीशन के अंदर ये सेम टाइप का जीनोटाइप नहीं रह सकता. बट मेंडल ने अपनी एक्सपेरिमेंट्स के अंदर ट्रू ब्रीडिंग लाइंस का एक फिनोमिनल यूज किया, प्रोसेसर यूज किया. मेंडल वाज वेरी क्लेवर, मेंडल वाज वेरी स्मार्ट पर्सन. वो साइंटिस्ट नहीं था बट वो ये भी नहीं जानता था कि जीन्स क्या होगा. Which specific chemical substances are responsible to carry or inheritance the generation to the generation genetical characters को ले जाने के लिए कौन से? वो नहीं जानता था. उसने फैक्टर बोला, कैरेक्टर्स नहीं जानता था. उसने ट्रैक्स बोला अपने एक्सपेरिमेंट्स के अंदर. ये सारी चीजें उसने इन्वॉल्व करी. तो हम बात करें, सपोज एक टॉल प्लांट है, उस टॉल प्लांट के अंदर ही क्या करवा दिया? सेल्फ पॉलिनेशन करवा दिया. वापस एक टॉल प्लांट क्रिएट हुआ, इसके अंदर फिर सेल्फ पॉलिनेशन करवा दिया. एक टॉल प्लांट है, इसमें वापस सेल्फ पॉलिनेशन करवा दिया. करवाने की जरूरत नहीं थी. क्लिस्टोगैमस वो कंडीशन है, टेंडेंसी है, जो एक एडेप्टेशन है जो अलाउ करती है ओनली सेल्फ पॉलिनेशन. और पाइसम स्टाइवम एक क्लोज फ्लावर प्लांट, 10 से 12
जनरेशन तक मेंडल ने सेल्फ पॉलिनेशन को ही अलाउ किया, जिससे उसका जीनोटाइप सेम बना रहा है। उसी तरह से एक शॉर्ट प्लांट के अंदर सेल्फ पॉलिनेशन, फिर शॉर्ट प्लांट्स के अंदर ऑफ स्प्रिंग उसमें भी सेल्फ पॉलिनेशन, और शॉर्ट प्लांट में फिर सेल्फ पॉलिनेशन। इस तरह से शॉर्ट प्लांट का जीनोटाइप भी सेम ही रहेगा और वो जीनोटाइप है होमोजाइगस रिसेसिव। आगे बात करेंगे क्या चीज है। उसी तरह से टॉल प्लांट के अंदर भी जीनोटाइप रिमेन रहेगा सेम, होमोजाइगस टॉप, दैट इज डोमिनेंट। तो ट्रू ब्रीडिंग लाइंस आर यूज्ड इन एक्सपेरिमेंट्स बाय ग्रेगर जॉन मेंडल। दैट वाज द कंडीशन ऑफ सक्सेस इन एक्सपेरिमेंट्स, इन एक्सपेरिमेंट्स ऑफ मेंडल। लेट्स टू द नेक्स्ट स्टेप, सम इंपॉर्टेंट टर्म्स विच वर यूज बाय मेंडल इन जेनेटिक्स। फर्स्ट, जीन एंड फैक्टर्स। मेंडल डिड नॉट नो अबाउट द जीन्स, ही यूज्ड वर्ड फैक्टर। फैक्टर आर स्पेसिफिक केमिकल सब्सटेंस विच आर वेरी रेस्पॉन्सिबल और एक्सप्रेशन ऑफ द जेनेटिकल करेक्टर्स, जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन, फ्रॉम पेरेंट्स टू देयर ऑफस्प्रिंग्स। राइट। एलेली, एलेली इज द कॉम्पोनेंट्स ऑफ जीन्स। ईच जीन्स हैव टू कॉम्पोनेंट्स, दैट्स कॉल्ड एलेली। राइट। जीन्स को एक्सप्रेस करने का तरीका क्या है, करेक्टर्स वाइज, ट्रैक्स वाइज भी देखा जाए, टॉल का जीन ये होता है, ड्वार्फ का जीन ये होता है, राउंड का जीन ये होता है, रिंकल्ड का जीन ये होता है। उसी तरह से कलर की बात करें, सीड कलर का, पाइसम सेटावरम सीड के कलर का, येलो के लिए ये जीन होता है, ग्रीन के लिए दिस इज द जीन। यू कैन सी ईच फैक्टर और जीन हैव टू कंपोनेंट्स। हर जीन में दो कंपोनेंट्स हैं, दैट कंपोनेंट्स कॉल एलेली, दैट्स कॉल एलेली। सो दिस इज एलेली, दिस वन एलेली, दिस वन एलेली, दिस वन, दिस वन एंड दिस वन। क्रोमोसोम्स, क्रोमोसोम्स आर वेक्टर ऑफ जीन्स, आर रेस्पॉन्सिबल टू कैरी द जेनेटिकल कैरेक्टर्स और फैक्टर्स फ्रॉम जनरेशन टू द नेक्स्ट जनरेशन। फैक्टर्स और जीन्स आर यूनिट ऑफ जेनेटिक्स। यूनिट को कैरी कौन करेगा, क्रोमोसोम्स। स्मॉल फ्रेगमेंट्स ऑफ डीएनए, द स्पेसिफिक सीक्वेंस ऑफ डीएनए, दैट कॉल क्रोमोसोम्स। जीनोटाइप, द जेनेटिकल एक्सप्रेशन ऑफ एनी ट्रैक्ट, जेनेटिकल एक्सप्रेशन ऑफ एनी ट्रैक्ट। टॉल का जेनेटिकल एक्सप्रेशन जीन्स के थ्रू किया जाएगा, तो ये जेनेटिकल एक्सप्रेशन क्या हुआ, कैपिटल टी, कैपिटल टी। इन अदर हैंड कैपिटल टी स्मॉल टी, दिस इज ऑल्सो जीनोटाइप ऑफ द टॉल, जीनोटाइप ऑफ दी ट्रैक्ट। राइट। नेक्स्ट, ड्वार्फ, ड्वार्फ का जीनोटाइप जीन्स को इंडिकेट करते हुए होगा, दिस कॉल। सो दीज आर शोइंग योर जीन्स। सो रिप्रेजेंटेशन और एक्सप्रेशन ऑफ जेनेटिकल करेक्टर्स, दैट कॉल जीनोटाइप। फिनोटाइप, एक्सप्रेशन ऑफ एनी फिजिकल कैरेक्टर्स और ट्रैक्स, एक्सप्रेशन ऑफ एनी फिजिकल ट्रैक्स मीन्स टॉल, शॉर्ट, ड्वार्फ, राउंड, रिंकल्ड। दिस इज ओनली फिजिकल एक्सप्रेशन ऑफ एनी ट्रैक्ट। कोई प्लांट लंबा है, प्योर है, इम्प्योर है, दैट इज अनदर थिंग, डजंट मैटर हियर। प्लांट इज टॉल, राउंड है, प्योर है या इम्प्योर है, डजेंट मैटर हियर। प्योर इम्प्योर की बात करते हैं तो दिस इज कॉल्ड प्योर। क्यों? क्योंकि हमें जीन्स का मालूम है, जीन्स के एक्सप्रेशन के थ्रू कर रहे हैं। दिस इज टॉल, इम्प्योर टॉल।
This is dwarf, pure dwarf. But in the case of physical expression of intellect, हम tall बोलेंगे, pure बोलेंगे, impure बोलेंगे, नहीं, tall बोलेंगे, dwarf बोलेंगे, round बोलेंगे. Dominant allies, यहां देख सकते हैं आप, डोमिनेंट एलिम्स. हर एक जीन के दो कंपोनेंट्स है, या तो ये कैपिटल लेटर्स में लिखा जाए या फिर ये स्मॉल में लिखा जाए, कैपिटल लेटर्स या स्मॉल में लिखा जाए. डोमिनेंट एलिम्स मीन्स द कंपोनेंट्स ऑफ फैक्टर विच ऑलवेज एक्सप्रेस इवन इन इम्प्योर कंडीशन. किसी भी जीन का एलील जो इम्प्योर पोजीशन में भी अपने आप को एक्सप्रेस करता है, दैट कॉल्ड डोमिनेंट एलील. और डोमिनेंट एलील को किस तरह से शो किया जाता है, डोमिनेंट एलील को ऑलवेज कैपिटल लेटर्स में इंडिकेट किया जाता है. तो दिस इज डोमिनेंट एलील ऑफ टॉल, दिस इज डोमिनेंट एलील ऑफ येलो, दिस इज डोमिनेंट एलील ऑफ राउंड शेप ऑफ सीड. रिसेसिव एलील की बात करें, रिसेसिव एलील द कंपोनेंट ऑफ फैक्टर विच नेवर एक्सप्रेस, ओनली एक्सप्रेस इन अ प्योर कंडीशन. रिसेसिव एलील्स को हम रिप्रेजेंट कर रहे हैं यहां पर, यहां देख रहे हैं आप, ये वाला, ये वाला, ये वाला स्मॉल लेटर्स को इंडिकेट कर रहा है किसी भी जीन्स के ट्रैक को, एलील. तो रिसेसिव एलील स्मॉल लेटर्स में इंडिकेट किया जाता, स्मॉल आर, स्मॉल वाई, स्मॉल वाई, स्मॉल टी. सो डोमिनेंट एलील्स जो एक्सप्रेस होता है, रिसेसिव एलील जो एक्सप्रेस नहीं होता, इसको कैपिटल लेटर्स में लिखा जाता है, इसको स्मॉल लेटर्स में लिखा जाता है. होमोजाइगस द कॉम्बिनेशन ऑफ एलील्स, ईच फैक्टर्स हैव अ टू एलील्स. यदि किसी भी फैक्टर में, किसी भी फैक्टर के अंदर दोनों की दोनों कंपोनेंट सेम हो, इफ बोथ कंपोनेंट्स विच आर प्रेजेंट इन अ फैक्टर आर सेम काइंड, कैपिटल टी, कैपिटल टी, जीन्स के दोनों एलील सेम है, स्मॉल टी, जीन्स के फैक्टर के दोनों एलील सेम है, कैपिटल आर, कैपिटल आर, फैक्टर के दोनों एलील सेम है, दैट कॉल होमोजाइगस कंडीशन. होमोजाइगस कंडीशन को आप प्योर कंडीशन भी बोलो. हेटरोजाइगस, देखें, कैपिटल टी स्मॉल टी, कैपिटल आर स्मॉल आर, कैपिटल वाई स्मॉल वाई. This is the combination of two components of allele in a factor जो सेम ना हो, डिफर, एक डोमिनेंट दूसरा रिसेसिव allele, एक डोमिनेंट दूसरा रिसेसिव allele, एक डोमिनेंट दूसरा रिसेसिव allele. In this combination of alleles in a factor where both alleles are not the same kind, that is the condition called impure.